अस्सलामुअलैकुम गाइस, तो हम गंदम काटने आए थे, तो हमें 10 दिन हो गए। तो अभी हम पूछते हैं इनसे। देखो, ये जाकर, ये अली और ये काशिफ भाई, वो माजू, ये दानिश, ये अंसर भाई। हाँ भाई काशिफ भाई, तो कितने दिन हो गए हमें काटते हुए गंदम? भाईजान हमें हो गए 10 दिन। 10 दिन? जी जी। तो कितने कमा लिया आपने पैसे? भाईजान आज हिसाब किया तो हिसाब में आया तकरीबन 24 किलो दाने हैं, जिसके रकम बन रही है 2000। 10 दिन हो गए। और वैसे आपकी दिहाड़ी कितनी है? वैसे हमारी दिहाड़ी है 2000। 2000? वाह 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 वाह। मतलब का काम करते हैं तो इसमें हमारे को 2400 रुपये टोटल 10 दिन में। तो हमने बड़ी तीर मारा। देखो, ये रहा हमारा, कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं। मतलब 1 एकड़ भी नहीं। और अभी तिकर पैसा ही पैसा होगा। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।